अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नया दिन नई वीडियो। आज का टॉपिक खांसी, गला ख़राब, बुखार, रेशा आता हो खांसी के साथ सिंपल सी दवाई मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। एलोपैथिक। तो ये ज़्यादा मोस्टली मौसम चेंजिंग पे खांसी शुरू हो जाती है। गला दर्द, गला ख़राब, रेशा आना, सर दर्द, जिस्म दर्द। तो ये चीज़ें जो है बदपरहेज़ी भी हो जाती है, बोतल जूस, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह या खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से भी। तो आइए दवाई की तरफ चलते हैं। मुख्तसर वीडियो में मुख्तसर सा कलाम और मुख्तसर सी दवाई। पहली दवाई लीफ लॉक्स 500 mg सुबह शाम, दूसरी पिरीटोन सुबह शाम। और अगर साथ जिस्म दर्द है तो आप कालपोल ऐड कर लें, सुबह शाम 3 दिन खानी दवाई। तो इसके साथ एक सिरप बता देता हूँ। तो एडालिन ले लें सिरप, 2-2 चम्मच